अस्सलाम वालेकुम, डाइटिशियन अमीमा हेयर। होप यू ऑल आर डूइंग गुड। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी सी रेमेडी लेकर आई हूँ। मेरे पास इस टाइम जो 80% क्लाइंट्स हैं वो ये कंप्लेन कर रहे होते हैं कि मैम हम जब भी कुछ खाते हैं हमारे पेट में बहुत दर्द होती है, खाना हज़म नहीं होता है, हमारे नोज़िया का इशू आ रहा होता है, दिल खराब हो रहा होता है, वॉमिटिंग आ रही होती है, लाइक इंडाइजेशन का इशू होता है। तो इसके लिए हमें कुछ बताते हैं। अब वो जो पेशेंट हमारे पास आता है उसको तो हम उसकी मेडिकल हिस्ट्री के अकॉर्डिंग कुछ अच्छा सा रिकमेंड कर देते हैं, लेकिन जो लोग मुझसे कांटेक्ट नहीं कर पाते हैं किसी भी रीज़न की वजह से, उनके लिए मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। ठीक है, तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी सी रेमेडी है, कहवा है। कहवे की रेसिपी मैं आपसे शेयर करती हूँ। इसको आप यूज़ कर सकते हो हर खाने के बाद, हर मील के बाद आप इसको यूज़ करो। इंशाल्लाह आपके इंडाइजेशन का इशू काफ़ी हद तक आपको इस चीज़ से रिलीफ मिलेगा, काफ़ी हद तक आपका इशू जो है वो रिजॉल्व हो जाएगा। कहवा आपने इस तरह से बनाना है कि 1-2 कप पानी के लिए लें। 2 कप पानी के अंदर आपने सबसे पहले इंग्रेडिएंट डालने सौंफ, 1/3 टीस्पून आप सौंफ का फेनल सीड का ऐड करोगे। उसके बाद आप ऐड करोगे लेमन ग्रास। लेमन ग्रास आपने हाफ टी स्पून ऐड करनी है। ठीक है, सौंफ हो गया, लेमन ग्रास, फिर छोटी इलायची जो होती है उसके आपने 3 जो दाने होते हैं, 3 पीसेस होते हैं, वो आप ऐड करो। उसके बाद जो लास्ट इंग्रेडिएंट है वो है हमारे पास मिंट लीव्स यानी कि पुदीना। पुदीने की आपने 1 टीस्पून जो है वो पूरी ऐड कर देनी है। अब ये जो आपने सारे इंग्रेडिएंट्स 2 कप पानी के अंदर ऐड किए हैं, इसको आपने इतना बॉईल करना है कि ये 1 कप रह जाए। जब ये 1 कप रह जाएगा तो फिर आपने इसको स्ट्रेन करना है। स्ट्रेन करने के बाद आप इसको यूज़ कर सकते हो। आप इसके अंदर चाहो तो आप हनी या फिर ब्राउन शुगर यानी कि शक्कर, आप वो ऐड कर सकते हो फॉर टेस्ट। ठीक है, इसके अंदर चाहो तो थोड़ा सा लेमन भी ऐड कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। अब ये तो उन लोगों के लिए हो गया जिनको इंडाइजेशन का इशू है, खाना प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं हो रहा। आप हर मील के बाद ये वाला 1 कप कहवे का आप ये यूज़ कर सकते हो। ठीक है, इट्स सेफ। जैसे जैसे सीज़न चेंज हो रहे हैं तो एक ये इशू हमारे पास बहुत ज़्यादा आ रहा है कि फ्लू, नज़ला, कफ। ठीक है, इस चीज़ का, फ्लू का और कफ का काफ़ी ज़्यादा इशू आ रहा है। तो उस चीज़ के लिए आप ये कर सकते हो कि इसी कप, ये जो आपने कहवे का कप बनाया है, इसी के अंदर आप 1 साशा जो शानदा का ऐड कर लो। जो शानदा आप अपने मर्ज़ी की फ्लेवर का ऐड कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। ठीक है, 1 साशा आप ऐड करो और इस कहवे को जो है वो आप पी लो। ठीक है, इससे इंशाल्लाह आपका फ्लू काफ़ी हद तक आपको रिलीफ मिलेगा। इंशाल्लाह फ्लू भी बेहतर हो जाएगा, कफ भी बेहतर होगी। बाकी ये है कि रेमेडी ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। इंडाइजेशन वाले भी ज़रूर अप्लाई करें, जिनको फ्लू और कफ का इशू है वो भी ज़रूर अप्लाई करें। और जब आपको फ़र्क पड़ी तो आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना है। ठीक है, और थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग। टेक केयर, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।